हेलो गाइस, क्या हाल है? ठीक हो? चेक करके नो ये थोड़े वास्ते स्पेशली वीडियो, ये थोड़े वास्ते स्पेशली, ठीक है। ये स्टॉक लाया मैं थोड़ी ऊंची जगह था, ये तो थोड़े वास्ते बढ़ा रहा है लाल ही प्लान पर बनाने रोड सही है। ये रोड वाली जगह ये लोडिंग पे करने कच जैसा ने मिक्स माल ये खास कर ऑपरेटर पता होने सी मिक्स माल कैसा आने जड़ा ऑपरेटर लोग होना पता तो कमेंट करके ज़रूर दसा करो तो वीडियो लाइव जड़ा वीडियो ना शेयर किया करो यार। थोड़ी सपोर्ट ना सब कुछ हो ना तो थोड़ी सपोर्ट ना हुई तो कुछ भी नहीं सही है। वीडियो शेयर किया करो ता ना मैं खुशी ना अगली बार वीडियो बनावा खुशी खुशी से बनाऊँ ना यार। आप लोग शेयर नहीं करते कमेंट नहीं करते फिर मैं कैसे बनाऊँगा? ठीक है, सपोर्ट चाहिए। तो बाकी खुश रहो, बात रहो, हंसने रहो तो हंसने रहो। अल्लाह हाफिज़।